हाँ गुड, पता चला, इसीलिए बोल रहा है। जब इसमें हवा भरा रहेगा लंग्स में मैक्सिमम और हम प्रेशर लगाएंगे, मसल में दर्द आ सकता है, इसीलिए हम लोग बोलते हैं सांस लेके छोड़िए। क्लोज, गुड। कायरोप्रैक्टिक मेथड हमारी चिकित्सा का सिर्फ एक हिस्सा है। इसके अलावा साथ में हम लोग इसके साथ जोड़ों की तकलीफ के लिए अन्य थेरेपीज, सिकाई, मशीन और एक्सरसाइजेज मरीजों को बताते हैं, कुछ परहेज बताते हैं, वो सबके साथ हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं। सिर्फ ये समझ लेना कि हड्डी बजा देने से हम लोग ठीक कर देते हैं, तो मेरे यहाँ ऐसी व्यवस्था नहीं होती है। ये मुझे बताना था। ठीक, थैंक यू।